यो व्हाट्सअप गाइस, वेलकम टू माय चैनल विशाल गेमर व्लॉग्स पर। तो आज है हमारा व्लॉग नंबर 2 और जैसे कि आप देख सकते हो, देखो कि बादल कितने ज़्यादा हैं। बिल्कुल ऐसा लग रहा है अंधेरा होने वाला है और बारिश भी आ रही है। तो देख सकते हो आप ये बादल, और यहाँ पर मैं हूँ अभी अपने घर पर, तो देख सकते हो। और हवा चल रही है और देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा बादल हो रहे हैं और आज बारिश भी आ सकती है बहुत ज़्यादा। तो हम मिलेंगे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एवरीबॉडी एंड बाय बाय। और हाँ, लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना।